सो हेलो वेलकम बैक। अबे एक मिनट भाई, मेरे हेडफोन। हाँ जी, तो अब एक मिनट सेट करो। हाँ जी, अब आयो। सो हेलो वेलकम बैक गाइस इन वीट संधू चैनल। तो आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं आरएफएस। हमारे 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 अच्छा, जॉइन उशीना इवेंट। चल बताओ। सैटरडे 5 अगस्त। टाइम टेबल 12 बजे UTC। ड्यूरेशन 24 आवर्स। डिपार्चर YPLC। लैंडिंग एयरक्राफ्ट। अबे भाई, आज कोई नया एयरक्राफ्ट ट्राई करें? हैं, बताओ आप। नया एयरक्राफ्ट कौन सा करें? पहले तो एक मैं अपनी फ़्लाइट पूरी कर लूँ जो मैंने कल स्टार्ट करी थी, है ना। वो वाली नहीं, मैं अकेला कर रहा था, तब मैंने वीडियो नहीं बनाई थी ना। ओ जट मर्जी का मालक नहीं बाबा पली करूँगा। ओ जट मर्जी का मालक नहीं बाबा पली करूँगा। ओ जट मर्जी का मालक नहीं बाबा पली करूँगा। हो जा स्टार्ट। अरे हो जा भैंस की अंक गंक गंक औंक औंक औंक। ये देखो हमारा A380 A330 सॉरी गाइस, सॉरी A330 यार, A330। ओके, कौन से उससे? अरे रनवे, अच्छा इधर। अब यार इसका ना रनवे बहुत दूर होता है साला। इधर तक टैक्सी कर जाना है मैन। सिंगापुर एयरलाइंस भाई कुछ भी है, बहुत अच्छी सर्विस है। इंजन स्टार्ट कर। है ना, मिनट 36। ओके 236। तो बहुत ज़्यादा दूर हो गया। इसमें इतनी स्क्रीन है भाई। चलो ये थोड़ी ना डेट एंड टाइम। चलो वेदर भी थोड़ा बहुत ठीक कर ले, है ना। टर्बुलेंस बिल्कुल भी नहीं। चलो एग्जिट।
रहा है इसके 226, ये इसके ज़्यादा हैं या इसके ज़्यादा हैं? इसके ज़्यादा हैं। विस्तारा ले, विस्तारा। भाई इसमें भी एमिरेट्स आता है क्या? भाई हाँ भाई, इसमें भी एमिरेट्स आता है। हम विस्तार, ईरान एयर आ गया। हमको ये नहीं चाहिए, ये हमको विस्तारा चाहिए आज। हाँ जी, आप ज़रा मुझको विस्तारा दिखा दीजिए, ठीक है ना? हाँ जी, बस विस्तारा दिखा दीजिए आप मुझको बस। वर्जन ऑस्ट्रेलिया, विस्तारा विस्तारा ना, तो विस्तारा है अभी इसमें। अरे हैं भाई है, विस्तारा कहाँ गई? अभी तो देखी थी। अरे यार अभी तो देखी थी विस्तारा, यहीं कहीं। विस्तारा, विस्तारा फैक्ट्री, हाँ यह विस्तारा असली। विस्तारा असली ले या ये ले? चलो ये ले लेते हैं। हो जट मर्जी दा मालक नी बाबा भली करूँगा। तो आज मैं पहली बारी वो छत्रपति इंटरनेशनल एयरपोर्ट, बॉम्बे, दिल्ली इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट टू छत्रपति एयरपोर्ट, पहली बार भाई। A330 मतलब भाई हमारा A3 यार, कौन है ये? कौन सा विस्तारा भाई? विस्तारा विस्तारा विस्तारा। अब यार न्यूजीलैंड खड़ी है भाई बराबर। उधर सिंगापुर एयरलाइंस, हाँ ये एयर इंडिया। वाह भाई, नहीं एयर इंडिया नहीं है। चलो हमको तो विस्तारा मिल गई है, बहुत है। मुझे ये भी आते हैं कौन थोड़ा सा वेदर हम सेट कर लें। आज ना रेनी में ही चलते हैं, स्ट्रोमी नहीं, रेनी। हाँ जी रेनी। टर्बुलेंस 3% रहेगी ही रहेगी। इंजन ऑन कर लो। पहली बार उड़ाने जा रहे हैं यार विस्तारा में। विस्तारा अच्छी एयरलाइन है यार, ऐसा ऐसी वैसी एयरलाइन अच्छी है। 200 करने 200 पैसेंजर्स आ जाएंगे उधर भेज सिंगापुर एयरलाइंस कब निकल लिया भाई। मैंने कभी लेकिन विस्तारा नहीं करी, आज हम कर रहे हैं। चलो विस्तारा भी पैसेंजर्स वाले को बुलाओ। भरे नहीं लगता, बस भी आई है ना? हाँ जी आई तो है। 200 करते हैं टैक्स। एक मिनट एयरक्राफ्ट में जाके देखूं। 79 है।
नहीं हो गया। कितना है? 81 है ना? नहीं 81 तो नहीं हो सकता। 79 200। वाइपर्स चल रहे हैं। विस्तारा पहली बार चलाने जा रहे हैं। विस्तारा में देखते हैं कैसा लगता है आपको चला के। अरे इंडिगो चल ले इंडिगो। उधर एक लोयनेर खड़ी। इधर विस्तारा पुश बैक कर रही है लेकिन उधर इंडिगो खड़ी है। अगर उसमें क्रैश हो गया तो गए। चलो कोई आदमी देखते हैं क्या इंडिगो एयरलाइन का तो ये लिवरी है। ये भी हमारी प्लेन है 321। टेक ऑफ में देखना एकदम इतना दूर उड़ेगा ना पीछे, पता नहीं दूर होता है, पानी होता है वैसे तो। अब यार पहले भीड़ नहीं थी, अब इतनी भीड़ लग गई यार यहाँ पे। क्या है ये अभी थोड़ा थोड़ा उड़ रहा है, रेन है ना तभी उड़ रहा है। विस्तारा का इंटीरियर कैसा? गुड है यार। मुझको पता है आपको बाहर वाला कैमरा ज़्यादा अच्छा लगता है, कोई बाहर वाला कर लेते हैं। इधर एक और इंडिगो खड़ी है। भाई बहुत प्लेन है, चल ले भाई, चल ले भाई चल ले। नहीं हो पाया। इधर से इंडिगो
प्रॉपरली वाली लेकर आया करो, इसमें लोड नहीं हो रही इंडिगो की प्रॉपर वाली। बहुत टाइम लगाएंगे भैया। स्टार्टअप ही कर रहे हैं अभी ये। हम कर रहे हैं अपना रनवे टेक ऑफ, क्योंकि हमारे पास नहीं है इतना टाइम, है ना। 1 घंटा है हमारे पास, 1 घंटे की वीडियो आराम से। 1 मिनट वेदर देख लूँ। वेदर है ना, वो तो नहीं है। ओवरकास्ट ओके है, ये ओवरकास्ट ओके है। टर्बुलेंस 3%, कोई बात नहीं। रेन हो रही है, लाइट्स जला लूँ पहले। इंजन ऑन है, सिस्टम ऑन कर दूँगा, सिस्टम। फ्लैप्स फुल हो जाओ, फ्लैप्स हो जाओ, हो जाओ। Tower, good day. रेडी कृतिया दिल्ली पायलट डिपार्चर। Cabin crew, prepare for takeoff. पायलट नहीं, क्रू है ना। Ladies and gentlemen, we are now ready for takeoff. Please make sure your seatbelts are fastened and all baggage is secured underneath your seat or in the overhead compartments. We also ask that your seats and table trays are in the upright position for takeoff. Please switch to airplane mode all personal electronic devices including laptops and cell phones. Enjoy your flight. Ladies and gentlemen, on behalf of the crew we request your full attention as the flight attendants demonstrate the safety features of this aircraft. Take a minute to locate the exit closest to you. Note that the nearest exit may be behind you. Count the number of rows to this exit. Should the cabin experience sudden pressure loss, stay calm and listen for instructions from the cabin crew. Oxygen masks will drop down from above your seat. Place the mask over your mouth and nose like this. Pull the strap to tighten. If you are traveling with children, make sure that your own mask is on first before helping your children. In the unlikely event of an emergency landing and evacuation, leave your carry-on items behind. Life rafts are located below your seats and emergency lighting will lead you to your closest exit and slide. We ask that you make sure that your carry-on luggage is stowed away safely during the flight. While we wait for takeoff, please take a moment to review the safety data card in the seat pocket. Positive brake. Gear up. Flaps. अब अपना वेदर वो कर लेते हैं नॉर्मल, है ना। अपना वेदर नॉर्मल। Don't sink too low terrain. मैं तो सिंक नहीं कर रहा वैसा ले। वेदर, अरे हाँ, डेट एंड टाइम। Don't sink too low terrain. Don't sink अच्छा, too low ऑटो terrain. पायलट नहीं लगा रखा। अच्छा, ऑटो पायलट नहीं लगाया था ना तभी। ये तो मैं सोच रहा ऐसा हो नहीं सकता भैया। हाँ यार, मैंने एक चीज़ सोची सी यार आज, वो आपको दिखाता हूँ। दिल्ली से मुंबई की फ़्लाइट करेंगे, ठीक है। 1 मिनट दिखाता हूँ किसमें, कहाँ गया वो, ये रहा, है ना, ठीक है ना। ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई, रेड बुल कन्फर्म। हाँ जी, इससे रनवे से। यार इसका टेक ऑफ ना मुझे को बहुत गंदा लगता है यार।
चलो देख लेते हैं। अबे इस वेदर में मैं इसका टेक ऑफ कैसे कर दूंगा? मुझको साफ वेदर में नहीं करना आया। हाँ ले मेरे। ओके 8 है ना? फ्लैप्स फुल। प्लीज़ यार टेक ऑफ अच्छे से कर जाइयो। अब इसका होगा, अच्छा ये रहा इसका स्टीयरिंग। चल ये होने लग गए बिगल से। इनसे ही तो डर लगता है मुझको। ये विगल सा होने लग गया। इसी चीज़ से तो मुझको इसका डर लगता है। चल टेक ऑफ हो गया ना? चलो जी अब ठीक है। अब रीहीट नहीं करनी। खुद स्पीड मेंटेन कर लेनी थी मैंने। आ चुका है, हो चुका है मेरा। पहले इसको ना टर्न कर लेने देते हैं, फिर अपना आराम से इसको फुल स्पीड में लेके जाएंगे जितनी में ये जितनी ऊपर जा सकता है ना? चलो अबे भाई एल्टीट्यूड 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 यार। ऑटो पायलट क्या है ये? इसका ऑटो पायलट साला पता नहीं। भैंस की आँख। क्या हो गया यार? अबे भाई इतनी स्पीड कैसे हो गई तेरी? ऑटो पायलट स्पीड में अपने हिसाब से मेंटेन रखूँगा। स्पीड हम अपने हिसाब से मेंटेन रखेंगे। इसके टायर देख लो कैसे अंदर जाएंगे और इकट्ठे से हुए और मैं ऐसे ही खींच लूँगा। इसकी टर्निंग जो है भाई बहुत गंदी टर्निंग है। अब यार ये अपने एल्टीट्यूड पे क्यों नहीं जा रहा? इसको मैं लेके जाऊँगा इसकी एल्टीट्यूड पे ज़रा। इसे एक बारी टर्न हो लेने दो फिर देखो। स्पीड में अपने हिसाब से मेंटेन करके रखूँगा। अभी देख लो कितना प्यार से मुड़ रहा है। बहुत प्यार से मुड़ रहा है अभी तो ये, है ना? बाद में देख लो। प्यार तो बिल्कुल से भी नहीं मुड़ता भाई फिर तो। ये एक और थोड़ा सा मोड़ आएगा आगे जाकर, लेकिन तब हमारी अपनी थोड़ी बहुत स्पीड बढ़ा लेते हैं। इसकी लैंडिंग तो नहीं मैं करवा पाऊंगा, लेकिन इतना है कितने टाइम में पहुंचता है। 2 घंटे लगेगा। लगेगा यार, 2 घंटे तो नहीं लगेंगे। इसका
कर दूँ फुल स्पीड? थोड़े से टाइट हटा देते हैं। वही बहुत तेज जा रहा हूँ मैं, बस की स्पीड इतनी कम क्यों? अभी एक ना एक बहुत जल्दी वहाँ पे आराम से पहुँच जाएगा, जल्दी से आराम से एकदम जल्दी से पहुँच जाएगा ये। लेकिन इसकी टर्निंग बहुत गंदी है यार, इसकी लगी मुझको बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है इसकी टर्निंग। बस और इसमें कोई कमी नहीं है। टर्न प्लीज सर, टर्न हो जाओ। Tower, Alpha, India 17568, ready for departure runway 10. Alpha, India चल 17568, Tower, इससे clear for आगे तो takeoff मुड़ना तो नहीं है ना? 10. नहीं मुड़ना है, बस ये वाला मोड़ मुड़ जाने दे। मुड़ गया? Establish runway 11. चलो भाई अब आ जाओ। India 15341, wind 001 degrees 0 knots, clear to land. अब देखो, अब देखो हमारी स्पीड कितनी जाती है। देखो कितनी तेज जा रहे हैं। साउंड बैरियर गए, 3000 feet. कर दिया ब्रेक साउंड बैरियर India तो। 17568, airborne 18, contact radar. साउंड की स्पीड से तेज जा रहे हैं भाई हम। Contact radar. Tower, Alpha, India भाई सही में इतनी 17568, तेज, leaving 3000 feet. भाई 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 Alpha, India इतनी फ्लाइट कवर कर ली है। 17568, airborne 18, contact radar. बहुत तेज Contact radar. पता ना वो स्पीड। भैया बहुत तेज जा रहे हैं। यहाँ 700 की स्पीड, कमर्शियल प्लेन ट्रिपल, आराम से ट्रिपल। कमर्शियल प्लेन की स्पीड से ट्रिपल भाई साहब। एकदम तो थोड़ा सा भी चलने और इतनी फ्लाइट कवर कर ली भाई। बहुत जल्दी पहुंचेंगे भैया, शक ही नहीं है यार कोई। सिस्टम लाइट्स, क्या है लाइट रीच कर गए। अब नेक्स्ट वाले में जा रहे हैं। अबे इतने से मैं इतनी फ्लाइट बहुत जल्दी जल्दी आ रहे हैं भाई। सेंटर तेज है यार भाई। ऑटो पायलट से ही इसकी लैंडिंग करवाऊंगा मैं। लेकिन वहाँ पे कितना डिस्टेंस ट्रैवल करना था इसमें दिखाया नहीं होगा यार, दिखाया होता ना तो आ जाते हम। भाई लेट हूँ भाई साहब। आप बहुत तेज है भाई, ये बहुत तेज है सही का सही में।
द फ्लाइट ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाली है। अगर इतनी जल्दी कमर्शियल प्लेन आने आ गया है मजा ही आ जाएगा भाई, मजा। फिर भी open नहीं हो रहे। इतनी देर हम कमर्शियल में जाते होते थे जितनी देर उसमें जा रहे हैं। जिस हिसाब से जा रहे हैं साला मुझको लग रहा है बहुत जल्दी पहुंच जाएंगे। हाँ यार, इसको प्लेन दिखेगा आता हुआ 321 नहीं हुआ है। अभी हम इस तारा में लेकर हटे थे। शॉर्ट लैंडिंग, तो पायलट से इसकी लैंडिंग करवाएंगे, ठीक है। देखते हैं अगर उससे भी हो पाएगी तो। बस में ऑटो पायलट नहीं है। ऑटो पायलट लैंडिंग ऑप्शन ही Establish नहीं है। runway 09. Uniform Kilo 98314. Wind 307 degrees 1 knots. Clear to land runway 09. Clear to land runway 09. बॉटम वो भाई कर रही है। हाँ लैंड तो कर दूँ। अरे भाई चलो इसको स्पॉइलर्स को 0 पे कर दे। लैंड करवा दिया भाई हमने, लेकिन साला आगे वाला टायर वो हो गया, गया आगे वाला टायर तो। चलो अबे अबे गियर और ओरे मुश्किलों बहुत तेज। रिप्ले देखते हैं। ये देखते हैं ना क्या हुआ था। मेरा गियर वाला कैमरा था तो पता नहीं लगा। यहाँ पे लैंड हुए, कोई बात नहीं। ये देखो इधर को टेढ़ा हो गया
उधर ही जाने लग गया फिर हमारा प्लेन। पता नहीं क्या हुआ था। भैया फ्लाई नाउ। ये कौन सा है? अब ये तो गंदा प्लेन है, ये अच्छा नहीं है। यार मेरा जी तो नहीं कर रहा, लेकिन आपको दिखाना है तो करना तो पड़ेगा। अरे बोइंग 75 भी होता है क्या? अबे हाँ यार, इसको मुझका उड़ाने का जी तो नहीं कर रहा कल्ला, लेकिन आपको दिखाना पड़ेगा। और मैंने भी इसका देखा नहीं है ये कैसा होता है ये बोइंग। यार मुझको बोइंग ना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता यार। ऐसा है ये, देख लीजिए। आपको अच्छा लगता है ये? Full established runway. 11. 6 हाँ, Echo लेकिन 0 2 इसका अच्छा 3 लग 0 रहा है 3 यार। wind इसका 308. कैबिन है ना जो कॉकपिट, वो बहुत ऊंचा है, तभी इसमें मजा आ रहा भाई। A380 का इतना ऊंचा नहीं है, Clear to land runway. 11. इतना ऊंचा थोड़ी ना उसका। Clear to land runway. 11. इसका पिकअप 80 knots. Flaps. C1. Rotate. Positive brake. 7 Flaps. इसको लैंड करवा के देख। शिट, अब ठीक है। इसकी मुझको लैंडिंग आती तो नहीं है, लेकिन Flaps. Spoiler. हम Gear down. बंदे हैं जो ट्राई करते हैं, है ना? हम बंदे हैं जो ट्राई करते हैं। Establish runway 09. जैसे कि ये 3 को लैंड करवाना। 08 wind 303 degrees 0 knots. Clear to land runway 09. Clear to land runway 09. Full established runway. 09. Uniform. Kilo अबे ये 983 कौन है भाई ये? Wind 303 degrees 0 knots. इसके Clear to land runway. 09. बस Clear to land runway. कोई 09. बात नहीं, लगा रहा हूँ तुझको मैं चार्ज। अबे इतने एयरवेज मैं लैंड कर रहा हूँ उस रनवे पे। चल 400. उसको वो मिल गया गो अराउंड। Approaching minimums. 300. Minimums. 200. 200 स्टॉल। मैं स्टॉल कैसे? अच्छा गलत साइड लैंड करेंगे। Flaps. Spoiler. Gear down. इसके लिए मुझको लग रहा है इतनी स्पीड चाहिए। Full establish runway 09. Uniform Kilo 98314 wind 308 degrees 1 knots. Clear to land
establish runway 09. Echo Kilo 00506, wind 315 degrees, 0 knots. Clear to land runway 09. Full established runway. Clear to land runway 09. 400. Tower, good day. Full established runway 09. 300. Good day. Wind Minimums. 307 degrees, 200. 0 knots. Clear to land runway 09. 100. Clear to land runway 09. अरे ये क्या हुआ? हैं? हैं? Flaps. हुआ? Spoilers. तो पहले लैंड कर गया क्या ये? 50. 30. 10. तभी ना मुझको बोइंग अच्छा, अरे रिपोर्ट थोड़ी ना, तभी ना मुझको यार बोइंग अच्छा नहीं लगता, इसके Spoilers. सबसे ज्यादा क्रैश हुए। Flaps. Gear down. चल देखते हैं इस बार ये क्या Full होता है। establish runway 09. Uniform Kilo 38823, wind अब ये 0, स्टेबल है 0, लेकिन अच्छा 0 सा, degrees, अच्छा खासा। 1 knots. Clear to land runway 09. लैंडिंग Clear पोजीशन। to land Tower, good day. Full established tower, runway vacated. Contact. Ground. On. 121. Tower, good day. Full established runway 09. Good day. Wind 004 degrees, 0 knots. Light Clear to slow. land runway 09. Light slow. Clear to land runway 09. क्लियर टू लैंड रनवे। 500. मुझको रनवे नहीं दिख रहा भाई। अच्छा 400. यही है। Approaching minimums. 300. Minimums. 200. 100. 50. 30. 10. अबे इस बारी तो Flat. इतना अच्छा लैंड हुआ। 100. 50. इस बारी तो 30. देखो 20. 80 knots. Flaps. बाउंस क्यों हो रहा है? नहीं ये बताओ उसका बाउंस क्यों हो रहा है? 80 knots. 80 knots. इसके Flaps. टायर ना, टायर इसके जैम है, मैं बता रहा हूँ Spoilers. इसके टायर जैम है, वरना यार ऐसे कोई Gear प्लेन down. नहीं करता। Flaps. मैंने इतने प्लेन उड़ा लिए, एक बारी और ट्राई कर ले। Full established runway 09. पर कितनी फुल हाइट तो लैंड करवा रहा था। 38823, wind 002 degrees, 0 knots. बॉटम से ही देखते Land हैं। runway चलो 09. इसके टायर्स का कुछ मसला है यार, 09. 1000. Full established runway 0. पता नहीं यार ये चलते नहीं है, पता नहीं क्या हो जाता है, 882. ये चलते नहीं है मुझको लग रहा है। हाँ 02 degrees, 0 knots. Clear to land runway Light ये slow. चलते नहीं है भाई। Light slow. 09. Light slow. बिकॉज लैंड तो इतना अच्छा Light करवा slow. रहा हूँ। Light slow. ऊपर वाले Light ऊपर slow. वाले ऊपर वाले ऊपर वाले Light slow. ऊपर वाले, Light slow. अभी भी ऊपर ही रहे Light थोड़ा slow. बहुत। 50. ऊपर रहे, 40. ऊपर ऊपर ऊपर। 10. टायर तो चलती है ऐसे ही ना, ये बाउंस कर रहा है, ये वैसे ही बाउंस कर रहा है। अब रिप्ले देखें, टायर तो चले थे यार, ये वैसे ही ना साला बाउंस कर रहा। Gear इस down. बारी भी बाउंस कर रहा था ना, 40. 30. 20. और ये
Flight 80 slow. knots. 80 knots. बाउंस कर रहा है। आज बारी में कच्चे में लैंड करवा दिया तब हुआ है ऐसे कुछ। तेरे वाले इंजन में आग कैसे लगी ये बताओ पहले तो मुझको बोइंग वालों। तभी तो ये अच्छा नहीं है यार। अरे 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 जा हट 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 जा हट। Select a flight, select a flight, select a flight, select a flight, select a flight. ये हमारा वो आ रहा, ये सिडनी जा रहा। एमिरेट्स का अच्छा भाई डिफॉल्ट तो नहीं है एमिरेट्स। एमिरेट्स एमिरेट्स कौन सा ये करे ये कर लो है ना। इसकी भैंस की आंख ये हम उसको फॉलो करेंगे क्या। जितना उसका पेट्रोल है वो देखेंगे या हम फ्लाइट करेंगे। अच्छा तो इसमें हम उसको फॉलो कर सकते हैं। ओके उसका व्यू मिलेगा हमको ना उसका व्यू मिलेगा भाई। क्लाउड्स तो नहीं क्लियर विंड भी क्लियर और ये भी क्लियर। ये हम चला रहे हैं। अच्छा ये हम चला रहे हैं भाई। वहाँ पर स्पॉन कर देता है ओके ये हमें अगर हम उसका करेंगे भाई। तो पता ही नहीं था हमको। ये अच्छा वाला पैक्स कितना है। तो उसने हमको वहाँ पर स्पॉन कर दिया। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। तो मुझे हमारी नेक्स्ट वीडियो में तब तक बाय।